राम राम भाइयों, स्वागत है आप लोग का हमारे का न्यू वीडियो में। तो यहाँ पर देख सकते हैं गियर बॉक्स रेडी हो गया है पीछे का, और आगे का भी रेडी हो गया है। यहाँ पर देखिए, तो ये आगे का गियर बॉक्स देख सकते हैं यहाँ पर। और इधर देख सकते हैं हमारा एक और न्यू प्रोजेक्ट बन रहा है, जो है हमारा जो है एक और न्यू प्रोजेक्ट है। तो इसको जो है अपने फार्म हाउस के बगल में लगाएंगे। यहाँ पर देखिए कुछ इसका कमेंट करके बताइएगा कि इसमें कौन सा कलर करें हम लोग। कलर का कॉम्बिनेशन आप लोग बताइएगा, वैसे ही बनाएंगे कलर करेंगे इसको। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।